बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। वेलकम टू पाकिस्तान मीडिया टुडे एंड कैटल मार्केट कराची। फ्रेंड्स, इस वक्त मैं फिब्बी कैटल फार्म पर हूँ। इनकी ग्रैंड ओपनिंग है और ज़बरदस्त बछड़े आपको दिखा रहा हूँ। माशाल्लाह ये देखें, खूबसूरत बछड़ी है माशाल्लाह से। वीडियो पसंद आए तो काइंडली इसको लाइक और शेयर भी कीजिएगा। मेरा चैनल ऐसी वीडियोज़ के लिए कैटल मार्केट कराची लाजमी सब्सक्राइब कर लें। कमेंट करके बताइएगा वीडियो कैसी लगी। देखें माशाल्लाह, माशाल्लाह। हैं मेरे तो सिग्नल ही नहीं आ रहे थे, बंद कर दिया। बार बार ये रिकॉर्डेड ही कर रहा हूँ। बस सही है, यही करा मास हॉटस्पॉट हॉटस्पॉट या फिर अपने मोबाइल से मैं कर रहा हूँ, यहाँ से मैं कर रहा हूँ। वहीं से करना जल्दी माशाल्लाह भाई माशाल्लाह। ओके चल रहा माशाल्लाह भाई, ज़बरदस्त। होए होए होए, ज़बरदस्त। माशाल्लाह भाई, एक और बछड़ी आई है, चेक करें आप लोग बिल्कुल माशाल्लाह। डबल कमर माशाल्लाह, बहुत आला एंड हो गया। क्या माशाल्लाह, क्या बछड़ी है भाई, ज़बरदस्त। यार बहुत आला बना हूँ, बहुत आला माशाल्लाह, बहुत हैवी बछड़ी है माशाल्लाह यार, ज़बरदस्त। वीडियो अगर पसंद आए तो काइंडली इसको लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। मेरे चैनल कैटल मार्केट कराची को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि नोटिफिकेशंस भी आपको मिलती रहें आगे की। बछड़ी देखें यार माशाल्लाह।
उधर ले गया माशाल्लाह माशाल्लाह। देखो ज़रा इसकी झालर देखें आप सीने की, बहुत हैवी बछड़ी है माशाल्लाह से। अस्सलाम वालेकुम, लाइव हैं क्लिनिकल फार्म से। डाइट चल रहा है मेरे।